अपनी शॉप पे, वर्कशॉप पे। इसका यार ये वाला टूटा हुआ, ये देखिए रॉड टूटा, ये बहुत वाइब्रेशन करता था इसकी वजह से ना। तो आज इसको वेल्ड करवाएंगे, फिर से रिपेयर करेंगे इसको। हेलो गाइस, अब हम ये ना पीस वेल्ड करवाने जा रहे हैं। इसका टूट गया है ये पीस। ये देखो, ये हो गया बेल्ट, आ गया, बेल्डिंग करवा के आ गए हम। अब इसकी फिटिंग करेंगे।